देखा उसे किसी और के साथ। लहू मेरा आग्नेयगिरी की तरह जल रहा था कि देखा उसे किसी और के साथ। लहू मेरा आग्नेयगिरी की तरह जल रहा था। मैंने की थी उसे सच्ची मोहब्बत। वो किसी और के साथ हम बिस्तर हो रहा था। मैं तेरी हूँ तुम मेरे हो। ये लफ्ज मुझे सुनाए ही क्यों थे कि मैं तेरी हूँ तुम मेरे हो। ये लफ्ज मुझे सुनाए ही क्यों थे। मेरी मुफलसी से इतनी ही नफरत थी तुझे। वो सात जन्मों के सपने तुमने दिखाए ही क्यों थे। मैं तेरी हूँ तुम मेरे हो। ये लफ्ज मुझे सुनाए ही क्यों थे। जब करनी थी शादी किसी गैर से तुमको। पंडितों पर हमारी कुंडलियाँ तुम दिखाए ही क्यों थे। मैं तेरी हूँ तुम मेरे हो। ये लफ्ज मुझे सुनाए ही क्यों थे। जब होना था हम बिस्तर उस रकीब के साथ तुमको। निकाह के झूठे सपने तुम दिखाए ही क्यों थे। मैं तेरी हूँ तुम मेरे हो। ये लफ्ज मुझे सुनाए ही क्यों थे। बच्चों के नाम भी सोचे थे लिपट कर सीने से मेरे। दीपक भैया, बच्चों के नाम भी सोचे थे लिपट कर सीने से मेरे। फिर किसी और का अपनी गोद में तुम खिलाए ही क्यों थे। मैं तेरी हूँ तुम मेरे हो। ये लफ्ज मुझे सुनाए ही क्यों थे। जब निभाने की औकात ना थी एक भी सौगंध। इस उदनिक को वो झूठे वादे दिखाए ही क्यों थे। मैं तेरी हूँ तुम मेरे हो। ये लफ्ज मुझे सुनाए ही क्यों थे। कुछ बड़ी है मंजिल मेरी रास्ते भी बड़े ही चुनूंगा। कोई कितनी भी टांग खींच लो मेरी, मैं कलेक्टर बन के ही दम लूंगा। मंजिल मिल जाए जिंदगी में तो इंसान सुकून से जी पाता है। अगर कोई अपना ही कर जाए फरेब, तो इंसान जीते जी मर जाता है। अभी अंकुरण हुआ है हमारे प्रेम का, सब्र करो ये प्रण भी होगा। अभी हमें करना है क्लेश कर आयास, तब जाकर कहीं हमारा मिलन होगा। खुद ही रास्तों पर चलना है खुद ही मंजिल को पाना है। माँ ने भेजा है गांव से शहर कलेक्टर बनने को, अब तो सिर्फ माँ के सपनों के लिए ही पढ़ना है। जिंदगी से थक सा गया हूँ मैं, सोच रहा हूँ आराम किया जाए। जिंदगी से थक सा गया हूँ मैं, सोच रहा हूँ आराम किया जाए। जो लोग परेशान हैं मुझसे क्यों ना अब उन्हें अलविदा कहा जाए। पूरी तो नहीं पर जितनी भी घूमी उसमें एक राज पाया है। यहाँ लोग मरते हैं सकल और दौलत पर। मुझे ये इस दुनिया ने ही बताया है।